अब इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इसे कैसे अटैच करते हैं, कैसे क्या करते हैं, इसमें क्या क्या फंक्शन है। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूँ, ये जो नॉब मैंने खींचा है इसमें स्प्रिंग है। आपको इसमें ऐसे अटकाना है धागा लगा के और वापस इसमें अटैच कर देना है। ये देखिए ऐसे अटैच कर देना है। ये अटैच कर दिया। उसके बाद यहाँ से धागा आपने लेना है, फर्स्ट स्टेज पे डालना है और सेकंड स्टेज पे बता दूं कहाँ डालना है। यहाँ पे दिक्कत आती है लोगों को, तो मैं क्लियरली आपको बता देता हूँ। यहाँ मत डालना धागा, इसमें डालना। ये जो यहाँ पे है सबसे लास्ट वाला, इसमें धागा डालना है। सेकंड धागा डल गया, उसके बाद थर्ड इसमें डलेगा, फोर्थ इसमें डलेगा, ये देखिए, फिफ्थ इसमें डलेगा, सिक्स इसमें डलेगा और लास्ट में जो मेन आपकी सुई होती है उसमें डलेगा। ठीक है, तो इन स्टेजों में अगर आप डालोगे तो आपका धागा नहीं उलझेगा। अब उसके बाद मैं आता हूँ इसके अप डाउन वाले पे। इससे इसका अप डाउन होता है, ये देखिए डाउन अप होता है। और जो नीचे वाला धागा है वो इसे आप स्लाइड कर लेंगे तो ये देखिए इस पे धागा लपेट के आप अंदर डाल देना, वो अपने आप ही उसे बाहर खींच लेगा। तो यहाँ का तो आपका पूरा हो गया। अब मैं आपको इन चीज़ों के फंक्शन बता देता हूँ। इसे अगर आप दबाओगे तो ये ऑन हो जाएगा, ऐसे छोड़ोगे तो ऑफ हो जाएगा। और अगर हल्का दबा के रखोगे, हल्का सा इसको हल्का सा प्रेस करोगे तो मशीन पैडल के बिना चलेगी। अगर आप इसे दबा के चलाना चाहते हो तो पैडल के बिना आप चला सकते हो। हल्का सा दबाना है, पूरा दबाओगे तो ऑफ, दबाओगे तो ऑन, और हल्का दबाओगे तो चलने लग जाएगी ऑन करके। तो इस फंक्शन के बारे में मैं आपको बताऊंगा। बाकी ये जैसे धागे को थोड़ा ढीला करना हो, ये देखिए सुई को थोड़ा ऊपर नीचे करना हो तो इसे हम हल्का हल्का घुमा सकते हैं मैनुअली। उसके बाद ये जो नॉब है, इस नॉब को आपने दबाना है और ये नॉब बाहर आ जाएगा। उसके बाद आपको ये धागा लपेटना, जैसे ये देखिए इसमें ये धागा लपेटा हुआ है, तो ये धागा लपेटने के लिए आपको क्या करना है, इसको निकालना है और ये जो आपको दे रखा है यहाँ, ये बाहर आ जाएगा। इस पर आपको अटकाना है और किसी भी आपके धागे वाले गोले से धागा इस पे आप आराम से लपेट सकते हो। तो ये इजी तरीका है। अब मैं आपको बताता हूँ कहाँ कैसे क्या प्लग लगेगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ प्लग है, तो मैं बता देता हूँ कौन सा कहाँ लगेगा। तो ये वाला जो प्लग है ये आपका नीचे वाले में लगेगा। यहाँ जो मैं आपको नॉब दिखाऊंगा जरा क्लियर करके, ये नीचे वाले पे लगेगा, यहाँ पे लग जाएगा ये। उसके बाद जो दूसरा हमारे पास पैडल है, ये देखिए पैडल है, तो इसका जो नॉब है ये ऊपर लगेगा। ये तो आप ये पैडल से इसको चला सकते हो और इसको आपको बोर्ड पे लगाना है जहाँ से पावर सप्लाई होगी। तो मैं आपको इसे चला के दिखाता हूँ कि ये चलता कैसे है। पर उससे पहले एक फंक्शन और आपको बता दूं कि इसमें आपको लाइट भी दी हुई है। इसमें आपको लाइट भी दिया हुआ है। इसमें आपको लाइट की फैसिलिटी दी हुई है कि आप जैसे कोई कपड़ा है, डार्क कपड़ा है और आपको दिखाई नहीं दे रहा है तो आप लाइट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ लाइट कहाँ पे दिया है इसके। ये देखिए ध्यान से, ये इसके नीचे आपको लाइट दिया हुआ है। मैं क्लियर कर रहा हूँ, ये देखिए ये लाइट दिया हुआ है जिसे मैं आपको जला के दिखाऊंगा। ये लाइट है इसकी। जैसी मैं पावर प्लग पे लगाऊंगा मैं आपको बता दूंगा ये लाइट काम कैसे करती है। ये सीधा यहाँ नीचे कपड़ों पे पड़ती है और डार्क कपड़े भी आराम से आप सिल सकते हो। तो देखिए अब मैंने इसको अटैच कर दिया है, तो अब मैं आपको चला के दिखाऊंगा। मैंने पावर प्लग पे लगा दिया है। तो ये इसका पैडल है जो कि मैं पाँव से चलाऊंगा। और उसके बाद आप अगर पाँव से नहीं चलाना चाहते हैं तो ये भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैं दबाऊंगा, देखो ये देखिए चल रहा है, हल्का हल्का दबा।